I never thought I'd be making this video, lekin I think I'm good at this. We must. Hi, welcome to some tips and tricks to how you can resolve your parents' ka fight. Mere ko bahut time se chul padi hai ki I am 22 now. So I want to make that kind of videos that actually happen in 22-year-olds ka life. Of course, hauls aur wo sab jo banati hu, wo really hota hai because you see me wearing all of that. This I bought from Sarojini 2 years ago and I still wear it. But I want to make these real life kind of videos also. I think I am good at solving my parents' ka fight. As we grow up, our parents start sharing more and more things with us. Takes a little bit of time ke itni badi baat mom dad ne mujhe kaise bata rahi. Along with that, they do get comfortable in arguing in front of you too. Now, fighting is a little bit of a violent word, although fighting bhi kafi parents ke beech mein ho jati hai. Lekin I'll tell you how I usually end up solving their argument. Number one, you have to be very very neutral. Bachcho ka koi ek favorite parent hota hai, and if you're going to fall for that, kisi na kisi ek jan ko dukh hone wala. And to be that, you have to ask them both to talk their side. जब भी आपके best friend की fight होती है with their boyfriend or girlfriend, होता क्या है कि you are only going to listen to your best friend's side because वो ही आपको बताएंगे and their boyfriend or girlfriend is not going to come and tell you their side of things, right? So आपको हर बार आपका friend ही right लगेगा. But with your parent, you're in the same home in most cases. आप दोनों की side सुन सकते हो because they're both literally in front of. Let me give you a preview कि दोनों का story का version बहुत अलग होने वाला है. To be neutral, you will have to ask for proofs or you'll have to go on the basis of their general behavior pattern. Like if your dad says that your mom exaggerated something, I'm just gonna give my example. There is a slight bit of chance ki mom gusse mein kabhi kabhi thoda zyada bol deti hai. I do listen to my dad mostly in that case, but if mom said ki dad ne ye bola tha ki wo karenge and wo bhool gaye, and if it's a very important task, so I listen to mom because I know ki dad kafi baar bhool jata. Number two, understand ki dono ka past mental space kya tha. So in most cases when my parents fight, it's either because both of them have lost their temper or one of them was already irritated due to something else and a small thing from the other person has triggered them. If my dad has just come from office and if mummy ne kuch aisi baat bol di jo unko khatak gayi but office ka gussa nikalne lag jaye na, tab I usually ask my dad to calm down because I understand that he would like to be left alone right now kyunki unka mental space sahi nahi hai. But if that's the case, instead of getting angry on someone else, nicer thing would be ki aap directly bata do ki hey, right now I'm not in a good mental space, can we talk later? अपन बाद में यही टाइम पे बात करते हैं. So that's usually what I try to do. In those cases, I ask dad to calm down, but at the same time, I remind mom also कि mom आपको पता है कि dad office से आते हैं, so he's still zoning out of office. उनको नहा के आने दो, खाना खा जाने दो, फिर वो fresh हो जाएंगे. Number three is related to number two, feed them. Please feed them. A lot of times, my mom actually gets more irritated when she's hungry. So जो hangry word है ना, that happens a lot in my house. Thankfully, my near and dear ones know that मेरा बेमतलब का गुस्सा निकलता होता है. They do offer me food first and अगर खाना खा के मैं शांत हो गई हूँ तो they are like हाश हमारी जान बच गई. But if खाना खाने के बाद भी या अगर मैंने खाना खाने से मना किया है, मतलब issue serious है. I just want to give you mini story times and examples through how I usually solve them. I am very attentive in the house. Like I try to listen to the volumes at which people are talking. I don't like to listen secret बातें किसी, but if I hear the volume raising, अगर मम्मी अकेले भी किसी से फोन पे बात कर रही है, डैड भी अकेले किसी से फोन पे बात कर रहे हैं, तो मैं जाके बात सुनने लगती हूँ जस्ट टू अंडरस्टैंड कि इज इट समथिंग सीरियस. बिकॉज़ अ लॉट ऑफ टाइम सम रैंडम कॉल्स कम हु डोंट टॉक टू मॉम नाइसली, पोटेंशियल पीपल हु वांट टू डू योगा. अ लॉट ऑफ टाइम देयर आर सम मेन हु मिसबिहेव विद माय मदर कि हमको तो आप ही योगा चाहिए और आप डेमो वगैरह दोगे कि नहीं. वी अंडरस्टैंड व्हाट दे वांट. सो इफ मॉम गेट्स एंग्री एट देम, आई मेक इट अ पॉइंट टू गो टू हर, टू हैंग अप ऑन द कॉल, टू आस्क हर टू काम डाउन. बेसिकली आई एम वेरी अलर्ट कि वॉल्यूम कब बढ़ता है, स्पेशली अगर दोनों साथ में है. और अगर दोनों का वॉल्यूम बड़ा है ना, तो इवन इफ देव नॉट कॉल्ड मी, आई विल जंप इन. बुलाया मेहमान बन जाने का तभी, बिकॉज व्हाई टू वेट फॉर द फायर टू इंक्रीज. अगर थोड़ा सा स्पार्क दिख रहा है ना, तभी बुझा लो. अनदर थिंग दैट आई यूजुअली डू इज इफ बोथ ऑफ देम आर सुपर सुपर एंग्री, आई आस्क वन ऑफ देम टू शट अप. आई लिटरली बिकम वेरी रूड और किसी एक को मुझे कॉम्प्रोमाइज करने बोलना ही पड़ता है, वरना मेरे से भी हैंडल नहीं होता. ऑल्टरनेट करना, अगर लास्ट फाइट में यू हैड आस्क्ड योर मॉम टू कीप क्वाइट फॉर सम टाइम, नेक्स्ट फाइट में डैड को बोलना डोंट टारगेट वन पर्सन अगेन, दैट्स रॉन्ग. सो कीप ऑल्टरनेटिंग बिटवीन हु शुड काम डाउन जब दोनों गुस्से में हो. द नेक्स्ट थिंग आफ्टर दिव काम डाउन इज, जो ज्यादा हीटेड अप है ना, मैं उसको पहले बात कर लेती हूँ. सो फॉर एग्जाम्पल, अगर मॉम डैड में डैड ज्यादा
हीटेड अप है. तो आई गिव हिम अ चांस कि अच्छा आपके सारा स्टोरी बता दो. एंड एट दैट टाइम यू विल ऑब्जर्व कि बेसिकली जो चुप है ना उसको बीच बीच में ऐसे होगा कि नहीं ये गलत है मुझे बोलना है. बट यू हैव टू आस्क देम टू काम डाउन एंड यू हैव टू लेट द पर्सन हु इज स्पीकिंग पूरा बाहर निकालने देना पड़ेगा. कि जब तक अंदर की सारी बातें बाहर नहीं निकलेंगी ना तब तक वो घुमा घुमा के झगड़ा बढ़ाए. तो जस्ट लेट देम टॉक फॉर 5 मिनट्स 10 मिनट्स हाफ एन आवर. उनको सारा स्टोरी खत्म करने दो. जस्ट बिकॉज दे टेक अ पॉज डज नॉट मीन दैट दे आर डन. सो आस्क देम आर यू श्योर यू आर डन. आपको और कुछ शेयर करना है नहीं. ओके आई एम लिटरली विजुअलाइजिंग माय मॉम एंड डैड हियर. डैड देयर मॉम देयर. वंस इट्स डन देन आस्क फॉर द अदर साइड एंड देन द अदर साइड स्टोरी विल बी वेरी डिफरेंट. सो देन लेट देम ऑल्सो टॉक बिकॉज दे विल हैव पॉइंट्स के इनकी स्टोरी में ये पॉइंट ये गलत था. लेट देम टॉक क्विकली एनालाइज इन योर माइंड. डोंट लेट द मोमेंट रन. क्विकली एनालाइज के अच्छा कहां पे इंप्रूवमेंट हो सकता था. एंड प्लीज दोनों को फीडबैक दो. अगेन डोंट गिव फीडबैक टू ओनली वन पर्सन बिकॉज द अदर पर्सन विल फील बैड. बेसिकली अंडरस्टैंड मोस्ट ह्यूमंस कैन नॉट एक्सेप्ट कि हमसे गलती हुई है या हम गलत है. उनको 2 दिन बाद एक्सेप्ट करने को होता है हाँ यार ये गलती तो हुई मेरे से. सो एटलीस्ट व्हेन टू ऑफ योर लव्ड वंस आर फाइटिंग किसी एक को मत बोलना कि तुम गलत हो तुम सही हो. क्योंकि जो गलत है उसको और बुरा लगेगा और जो सही है उसको ईगो आ जाएगा कि मेरे को तो पता था मैं सही हूँ. जस्ट डोंट डिक्लेयर अ विनर अ लूजर बिकॉज इफ दे फाइटिंग देयर बोथ लूजर्स इन द फर्स्ट प्लेस. दोनों को फीडबैक दो कि वो कहाँ इम्प्रूव कर सकते थे. एंड यूजुअली दैट्स वेयर आर घर का फाइट्स एंड. डैड एंड आई फाइट अ लॉट. तो मैंने मम्मी से ये सारी चीजें सीखी है कि वो कैसे शी हैज हैंडल्ड बोथ ऑफ अस फॉर सो मेनी. मेरी और मम्मी की भी काफी फाइट्स होती थी बचपन में. अभी तो टच थोड़ा कम काफी कम हो गया. डैड तो हमको अलग रूम में भेजा करते थे. जब भी स्टोरी बताने का साइड था ना तो डैड बोलते थे दिव्या तुम रूम में जाओ केली को अपना साइड बताने दो. और मेरा साइड होने के बाद मम्मी का चांस पड़ता था कन्फेशन रूम में आने का मुझे निकाल दिया जाता था. वी नॉट अ परफेक्ट फैमिली. वी हैव फॉट अ लॉट टू बट दिस इज हाउ आई फाइंड इट हेल्पफुल टू सॉल्व आवर वर्बल आर्ग्यूमेंट्स. तो अगर आपको ये वीडियो जरा से भी हेल्पफुल लगी प्लीज इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना. और अगर ये वीडियो बोरिंग लगी या नहीं आया इसको डिसलाइक दे देना. बट डू टेल मी मोर टॉपिक्स जिसपे हम ऐसे वीडियो बना सकते हैं विच मेक्स अस ग्रो अप टुगेदर. क्योंकि ये वीडियो मैं 18 साल की थी तब नहीं बना सकती थी क्योंकि तभी नहीं मैं ना फाइट्स रिजॉल्व करती थी इतने. वो आज होता है आफ्टर ग्रोइंग अप दिस शेयर. सो वन टॉपिक आई डू प्लान टू एक्सपैंड ऑन यूट्यूब इज फाइनेंसिस. कि हाउ आई हैव बीन हैंडलिंग फाइनेंसिस. हाउ टू मेक श्योर यूर अर्निंग मोर. लाइक बेसिकली आपकी इनकम बढ़ाते कैसे हो उसके ऊपर वीडियो बनाना. बट वॉट आर अदर लाइफ टॉपिक्स जिसके बारे में वी कैन डिस्कस. जो यूजुअली 23-24 पे होती है. शादी जब होगी तब उसके बारे में वीडियोस बनाएंगे. लेकिन तब तक पर्सनल ग्रोथ एंड जस्ट फैमिली एंड फ्रेंडशिप्स एंड रिलेशनशिप इस सब पे क्या वीडियोस वी कैन मेक जस्ट टेल मी. बट आई विल सी यू इन अ ब्रांड न्यू वीडियो वेरी वेरी सून. अंटिल देन गुड बाय.